मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम चले हैं कुरुक्षेत्र और देखो वकील साहब बैठे हैं, वैसे दिख तो रहे होंगे वकील साहब बैठे हुए, ठीक है। तो क्योंकि हमारा प्लान है हम जाएंगे कल घूमने, ठीक है। तो इसके हो चुके हैं टायर चेंज करवाने के, तो एक तो टायर का पता करते हैं, शायद आज चेंज भी करवा लें। चलो वो आपको दिखता जाएगा आज हम क्या करेंगे, ठीक है। और थोड़ा बहुत कपड़े लेने की सोच रहे हैं, मतलब वो भी चलो वो तो आप वीडियो में जैसे जैसे आगे आएंगे, ठीक है, वो आप देखते रहना। चलिए चलते हैं। उससे पहले हमें एक दुकान पर सिलेंडर देकर आना है, वो देकर आते हैं, फिर उसके बाद कंटिन्यू करेंगे अपने कुरुक्षेत्र की जर्नी। देखते रहिए आप क्या क्या करते हैं। ला भाई, मैं रख कर आता हूँ सिलेंडर। लो जी, हम यहाँ से निकल चुके हैं, ठीक है। अब चलते हैं कुरुक्षेत्र। पहले हम जाएंगे शाहबाद, ठीक है। शाहबाद एक बार टायर पता कर लेंगे, ठीक है। वहाँ पता करने के बाद देख लेंगे वहाँ और क्या रेट है वहाँ पर, ठीक है। जहाँ तो हमें सही लगेगा, ठीक है, वहाँ चेंज करवा लेंगे। पहले शाहबाद पता कर लेंगे, फिर उसके बाद कुरुक्षेत्र जाएंगे, वहाँ पता कर लेंगे, ठीक है। अगर जहाँ अच्छा लगता है, ठीक है, वहाँ कुरुक्षेत्र तो है कि यार दोस्त उसने बोला था कि हो जाएगा इतने में। बाकी एक बार शाहबाद पता कर लेते हैं कि जो कुरुक्षेत्र है, मतलब पता कर लेंगे यार, जहाँ ठीक लगा वहाँ चेंज करवा लेंगे। भाई देखो पुलिस की गाड़ियाँ ही पुलिस की गाड़ियाँ चल रही, ठीक है। क्योंकि और ये देखो, अब बताने तेरे कौन आऊंगा, अपने आप गैस कर लियो। ये देखो फोटो देख ही चुके हो आप कौन आने वाला है, ठीक है। हाँ आएगा कोई ना कोई आज, ठीक है। सही है, चलो अच्छी बात। अगर पद यात्रा है शायद, मैं सुना है पैदल घूम रहा है पूरे इंडिया में, ठीक है। चलो भारत जोड़ो यात्रा, अच्छी बात है, चलो अगर ये देखो भाई वकील साहब कर रहे हैं इस टाइम बात। हम पहुंच चुके हैं शाहबाद, ठीक है। और वकील साहब करते हुए बात टायरों को लेकर। ये पोजीशन है टायर वाले की। चलो देखते हैं क्या बनेगा आज। इस टाइम आए हैं हम दूसरी दुकान पर, ये हमें बताते हैं क्या। पहली दुकान पर बताया उन्होंने 3200, 3250। अब यहाँ पर पता करते हैं क्या बताते हैं, देखते हैं जब। पैंसठ और 70 में फर्क क्या है, मतलब इस चीज में? ऊंचा बस हो तो अच्छा ऊंचा, मतलब कि मोटा कहते जिसने मोटाई के बराबर है 55, 155 नहीं, जो हाँ नीचे लेंथ होगी जो, हाँ वो बढ़िया है। 70 13, ये 70 का है, 55 65। अच्छा 80 इससे बड़ा हो गया। हाँ लेकिन उसकी चौड़ाई कम होगी फिर 80 की। हाँ, लेकिन वो जो सा आपका टायर है ना, हाँ हाँ वो चौड़ा कम होगा और ऊंचा इसके बराबर होगा। ठीक। अच्छा मतलब चौड़ा उतना ही है? चौड़ा उतना ही, चौड़ा उससे थोड़ा सा ज़्यादा है। ठीक यो, हाँ दोनों जितना है। भाई इस बंदे ने भी हमें 3200 3300 तक का ही बताया है, ठीक है। मतलब ये मार्केट है यहाँ, तो इनका मुझे लगता है सेम रेट रहेगा, ठीक है। हाँ अब ट्राई करेंगे, कुरुक्षेत्र पता करते हैं, ठीक है। फिर देखते हैं वहाँ का क्या रेट रहेगा। हमने बराड़ा भी पता किया था, ठीक है, वहाँ 3100 का बताया था उन्होंने। चलो देखते हैं अभी क्या करते हैं, आगे क्या होता है। लो जी, हम पहुंच चुके हैं कुरुक्षेत्र। अभी हमें जिसको मिलना है हम सीधा जाएंगे उसके पास, ठीक है। फिर वहां से आगे देखते हैं हमें कहाँ जाना है। जो ही नहीं है मूड, हाँ बस ये जिसके पास चलना है उसकी हम गली में आ चुके हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं, देखते हैं आगे, उससे मिलते हैं फिर क्या बनता है। लो जी, इस बंदे से हमारे मेरे बदमाश बंदा है यो, ठीक है। क्या कल्ला बिरा क्या बेला कल्ला कल्ला बिरा क्या यो पियागा भाई, इसने पीनी चाहे, इसने पीनी, पूछ लिया। ठीक है।
ये बताएगा अब आगे का क्या प्लान है, ठीक है, क्योंकि इसकी जानकारी है यहाँ। चला भाई, पूरी मार्केट कमेटी का मेंबर है वो, पता क्या देखते हैं चलो क्या होता है, वो आपको बताएंगे आगे आगे। हाँ बोल। हमारे वाले तो दिखा दे कहाँ था वाला पीछा दुकान पर तो चल। ठीक है, अगर जो टायर हो किसी पे बकवा दे तो ठीक है, हाँ। हम तो कम रेट में करता है भाई। यार ये क्या कमांड कर मीट नहीं थी यो मोटरसाइकिल बेचनी भाई। भाई साहब मोटरसाइकिल से स्टैंप बनाना वीडियो स्टैंप लगा देना पता, ये तो हूँ रख रखी मैंने तो बस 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 बस। वीडियो वास्ता भाई साहब, ये हूँ नहीं है, शूटिंग टाइम के लिए है ये। व्हील भी एक तो चलान है सबसे बढ़िया ये ऑप्शन है जो मैंने तेरे बताया, सनियार पर जा, इसने खड़ी कर मोटरसाइकिल ने वहाँ और कहते भाई जो 2-4 हजार रुपये लेने में मेरी बालियां मोर ले लिए, बालियां बना करना पड़ेगा भाई, बालियां तो बनवानी पड़ेंगी भी। वही तो मैं तेरे कह रहा। सुनने के वही कान ना पड़वा लिए तूने ना कान नहीं पड़ता। कभी तेरा कोई कान फटाका मारा यूं चले जाते थे। बस यही एक तो पैर रखी मर जाने ने, उंगली ही पावागा ये तो कदी की पैर की है, चांदी की क्या है ना वैसी अलग गाड़ी है वो। अरे नहीं दे भाई यहाँ हमारी गली नहीं दाल, ठीक है, तो अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं क्योंकि पहले जहाँ हमने पता किया था बराड़ा वहाँ है 3100 का, ठीक है, 3100 के, और यहाँ कोई 3200 3200 तो फिर इससे बढ़िया है हम वहीं से नडल वाले 3100 के हिसाब से। तो अभी जो दूसरा काम है वो पेंट कमीज, ठीक है, वो सिलवाने के लिए वहाँ चल रहे हैं अभी, ठीक है, वहाँ जाकर देखते हैं 1 या 2 पेंट कमीज सिलवा लेंगे, ठीक है, जैसा भी रहेगा, फिर उसके बाद यहाँ से घर निकल जाएंगे। लो जी हम पहुँच चुके हैं यहाँ पर, चलो देखते हैं क्या रहेगा, पसंद आए ना आए, वैसे आएगा क्योंकि मैं पहले भी यहाँ से लेकर गया हूँ। चलिए चलते हैं अंदर जाकर देखते हैं। भाई ये देख यो कमीज वहाँ कमीज नहीं पैंट है। अच्छा नहीं है, नहीं अच्छी है, वाइट दिखा दे भाई, पसंद करिए, प्लेन लेनी ठीक है। इस मैटर में दिखाई दे। और अब देखते हैं कमीज, अगर कमीज कॉम्बिनेशन हो जाएगा मेरे को पैंट तो आगी पसंद यार इसी कपड़े में देख लेना वाइट शर्ट। हाँ मतलब ये देख रखा ब्लू सा, यो काटिए भाई 1 मिनट, यो देख ले ला, यो देख इस पर जचा का खिड़ा गया खा जाएगा मैच खाएगा क्या इसके साथ? कोई भी डाल दे। अच्छा और दिखाई दे यार कोई, और दिखा दे यार कुछ बढ़िया। चकमहा दिखाई दे कोई। अच्छा बस ये लेकर चल दिया है भाई, काट ले वाइट और ब्लैक। और अब चलते हैं ऊपर और देखते हैं, चलो। लो जी हम यहाँ से निकल चुके हैं, अभी बैठे गाड़ी में, चलते हैं घर की तरफ। बाकी भाई 20 तारीख को मिलेगा, मतलब बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी, बंदे बहुत थे, तो अभी निकलते हैं यहाँ से, चलते हैं घर, जाते हुए कुछ खाएंगे। लो जी देखो हम पहुँच चुके हैं साहबाद, ओ देखो कैमरा, मतलब जो फिल्मों वाला सीन है ना, क्योंकि यहाँ आए थे शायद राहुल गांधी। वो बढ़ के बाद इधर जाम लग रहे कहेंगे, शायद वो भी लगा, शायद जाम भी ना लग रहा हो। ना जाम नहीं है। चलो आज तो पूरे शाहबाद में पुलिस ही पुलिस, कहीं भी देख लो पुलिस ही पुलिस। आज तो पूरे शाहबाद में देख लो, ये खड़े वो खड़े, कहीं भी देख लो। चल दिया भाई इसका काफला, ये फिर आगे पुलिस, ये पता नहीं कहाँ थे, ये देख कहाँ बाड़ा का अंधा बस। ये देखो ये पूरा काफला उसी का है। अभी तो हो रही है, देखो कितनी गड्डियां आ रही हो रहा है। ये भी क्या है, दूर तक जाम भी लगा था इस साइड का, तो देखो कितनी गाड़ी
दिखा दिया क्या है। और अब शायद अभी गया भाई। तो ये देखो ट्रैफिक इधर की ना, तो ये तो गड्डी हो जाए लिया हुआ। ठीक है, ये निकाल दी यहाँ से। लो जी, हम आ चुके हैं अभी पौध लेने के लिए, ठीक है। पौध लेने आए हैं क्योंकि घर से आया था फ़ोन की पौध लेकर आना, ठीक है। चलो पौध ले लेते हैं, पौध लेकर फिर घर की तरफ चलते हैं, फिर देखते हैं आगे का प्लान क्या है। वैसे यहाँ नहीं लेंगे, कहाँ चल रहे हैं? तो जाना तो वहीं पड़ेगा। और अभी घर जाएंगे, खाना खुना खाएंगे और फिर उसके बाद देखते हैं। वैसे ना चलो घर चलते हैं अभी। लो जी, हम आ चुके हैं घर, खाना खाया और खाना खाने के बाद खेत में, ठीक है, क्योंकि वकील साहब काट रहे हैं अपना घास, क्योंकि वो काम भी ज़रूरी था। और देखो फिर थोड़ी देर के लिए निकली धूप और सूरज फिर छिप गया बादलों के पीछे। चलिए देखते हैं वकील को। ये रहा वकील। लो जी, निकल चुके हैं घर के लिए, पर ठंडी ठंडी हवा चल गई, ठंड लगने लगी। और धुंध देखो अभी से आने लगी है, धुंध भी। तो जैसे ही मैं घर पे आया, क्योंकि बाहर लग रही थी ठंड, तो मैंने सबसे पहले आकर ली लोई। तो हम नहीं गए टायर चेंज करवाने, कल जाएंगे हम घूमने, तो घूम कर आएंगे। इतनी तो चल सकती है गाड़ी, ठीक है, घूम कर आएंगे, फिर उसके बाद देखेंगे टायर चेंज करवाने हैं नहीं करवाने हैं, वो बात की बात है, ठीक है। पर यहीं अपने पास में करवा लेंगे जाकर, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले व्लॉग में। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए बाय, टेक केयर।